अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। ये गोजरी नस्ल की बकरियों का एक हर्ड है। ये देखिए, बहुत ही प्यारी बकरियां, बहुत ज़बरदस्त पट्ठे हैं इनमें। पट्ठे बेसिकली वो बकरियां कहलाती हैं जो अभी कम आ रही हैं। बहुत अच्छी बकरियां हैं, बहुत लविंग, क्यूट। इनके मालिक का नाम है जनाब कौड़ा खान। कौड़ा खान बता रहा है कि इनके बकरियों की कीमत कुछ ज़्यादा नहीं, बस 40-50 हज़ार की एक बकरी मिल जाएगी। तो ये देख रहे हैं, इसकी कौड़ा खान बता रहा है 35,000 रुपीज़ ओनली, वो भी आपके लिए। ये भी बाकी भी फॉर सेल हैं इसकी बकरियां। बहुत अच्छे तरीके से इन्होंने अपने हर्ड को मैनेज किया हुआ है। और हर साल कितने की बेच लेते हो बकरियां बकरे? अच्छा, वो कह रहे हैं कि बस हर साल कुछ ज़्यादा नहीं, 4-5 लाख के सेल आउट कर लेते हैं ये। ऐसे कुछ ज़्यादा तादाद में इनकी बकरियां हैं नहीं, लेकिन जितनी भी हैं आला नस्ल की हैं और अच्छी बकरियां हैं। जी दोस्तों, आपको कैसी लगी ये बकरियां? कमेंट बॉक्स में नीचे कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए हमारी वीडियो को, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए। ओके, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। टिल देन,